तो गाइस एक वर्कशॉप में गाड़ी बन चुकी है अपनी BS6 इको। तो इसको चेक करने के लिए अपन आए हैं। ये देख सकते हो इसका लुक है इंजन का। BS6 है। तो भाई जब तक बैटरी का वाल लगा रहा है तब तक अपन इसका जो स्कैनर है उसको लगाएंगे। अपने देख सकते हो तो अपना ये स्कैनर का लोकेशन है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे नीचे रहता है इसका स्कैनर का लोकेशन। तो यहाँ पे मैंने थिंक डायट लगा दिया है और इसको आगे की सीटें नहीं है, पीछे बैठ के इसको स्कैन करेंगे अपन। मैं स्कैनिंग का आपको दिखा रहा हूँ आगे। क्या? हाँ तो कंपनी CNG तो आ रही है। क्या होता क्या है? क्यों नहीं होती बन? गाइस देख सकते हो इसको मैंने न्यू मॉडल में इसको मैंने स्कैन किया। ये देख सकते हो अपना ये जो दिखा रही है विन गाड़ी स्विफ्ट दिखा रही है। तो अपन सिस्टम सिलेक्शन में चलेंगे और इसके इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में देखेंगे क्या DTC आ रहा है। तो यहाँ पे इसका पार्ट नंबर ले लिया है, ओके करेंगे। तो गाइस देख सकते हो मैं रीड फॉल्ट कोड कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को कोई DTC नहीं मिल रहा। तो इसका अभी क्या करेंगे, एक बार पूरा हेल्थ रिपोर्ट निकालेंगे गाड़ी का अपन। सेल मारते लगता है खरा। गाड़ी में क्या क्या काम कर रहे हैं? गाड़ी में क्या क्या काम कर रहे हैं? हेड का काम कर रहे हैं। और हेड में कुछ करा यूँ वाल बाल डाले क्या करा? एक्चुअली इंजन में काम क्या करें यूँ पूछ रहे हो मैं, तो खबर पड़े क्या फिर प्रॉब्लम हो सकता है। इंटरनल प्रॉब्लम में कि वायरिंग में तुमने खुला हुआ तो पूरा टोटल इंजन बाहर निकाला था कि फिर के ऊपर ऊपर करा पूरा नीचे उतार दिया था। तो गाइस मैंने भाई को पूछा तो वो बता रहे थे इसका पूरा इंजन हमने बाहर उतार के पूरा तैयार किया। गाड़ी हीट खा गई थी तो अभी इसका पूरा सिस्टम सिलेक्शन और ऑल हो जाए तो अपन देखते हैं आगे। तो यहाँ पे इन करीब मेरा 4 मिनट के 2 पॉइंट हो चुका है। मेरा पूरी गाड़ी स्कैन हो चुका है, 4 मिनट ऊपर हो चुका है। तभी ये देख सकते हो मेरे यहाँ पे 4 चीज़ों को इसने स्कैन किया है। अब देख सकते हैं इसमें DTC देखेंगे अपन। इसमें BCM में देखेंगे तो लॉस्ट कम्युनिकेशन विद ECM लिख के आ रहा है। और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में देखेंगे तो यहाँ पे 2 फ्यूल में इसकी डाटा की एरर है। तो एक बार क्या करेंगे पूरा को उसको क्लियर करेंगे। यहाँ पे मैंने क्लियर कर दिया पूरा DTC। यहाँ पे DTC कंप्लीट क्लियर हो चुकी है। गाड़ी को सेल लगाएंगे एक बार अपन। मारो एक बार। तो यहाँ पे लंबा सेल खींच रहे पर गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, DTC भी कोई बन नहीं रहा। एक बार फिर से देखो, आप देख सकते हैं इंजन पूरा घूम रहा है, हाई स्पीड से रेस दे रहे तो बुद आवाज़ दे रही, बट जो गाड़ी है वो स्टार्ट नहीं हो रही। इसका क्या प्रॉब्लम है अभी पूरा ट्रेसिंग करेंगे अपन। तो प्रॉब्लम ट्रेस कर रहे थे, फिर प्रॉब्लम तो नहीं मिला बट एक थोड़ा सोल्यूशन मिला है। तो अपन क्या करेंगे स्कैनर के थ्रू मैं आपको दिखाना चाहूँगा कैसे हमने इसका प्रॉब्लम सॉल्व किया है। तो यहाँ से चलेंगे अपन मारुति ढूंढेंगे, एक बार फिर से स्कैनिंग करेंगे। तो यहाँ पे जो मेरा मारुति आ चुका है, ये ब्लूटूथ मेरा कनेक्ट हो रहा है। ब्लूटूथ कनेक्ट होता है, मैं आपको दिखाता हूँ आगे का प्रोसेस। ऐसे ही लाइव प्रैक्टिकल वीडियो मिलेंगे अपने चैनल पे, सपोर्ट कीजिए मुझे, मैं ऐसे लाइव प्रैक्टिकल लाऊंगा। तो यहाँ पे मैं ओल्ड मेन्यू में जाऊँगा और यहाँ से मैं ये इको लिखी है 16 नंबर पे, इको में स्कैन करूँगा, इंजन में चलूँगा और रीड फॉल्ट कोड देखूँगा। तो यहाँ पे भी मेरा नो DTC लिख के आ रहा है, आप देख सकते हो। ओके करूँगा। तभी क्या करेंगे अपन लोग इसका लाइव डेटा में चलेंगे और यहाँ पे अपन देखेंगे ये रहा अपना इंजन स्पीड। अपने इंजन स्पीड को ओके कर लिया है और इसको मारेंगे एक बार सेल और देखेंगे क्या इसकी रीडिंग बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही।
यहाँ पे सेल मारने पर आप देख सकते हैं इसकी रीडिंग जो वो आ रही है कंप्लीट। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इंजन स्पीड भी दिखा रहा है, बाकी कोई डीटीसी भी नहीं बन रहा, ये इंजन क्यों स्टार्ट नहीं हो रहा, तो उसकी जो प्रोसेस है वो देख रहे हैं हम लोग। तो जब पूरा चेकिंग करने के बाद हमें पता चलता है कि ये जो इंजन है इसमें डबल जो अपना वीवीटी वाल लगे हुए हैं, यहाँ पे एक वाल है इसके नीचे, और जब पीछे देखा तो पता चला यहाँ पे डबल कैम लगी हुई है, 2 कैम शाफ्ट लगी हुई है। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये 2 कैम शाफ्ट लगी हुई है। तो अपनों ने क्या करेंगे, एक कैम शाफ्ट का कपलर निकाल के देखेंगे क्या अपना डीटीसी कोई आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो चलिए भी कैम शाफ्ट का कपलर निकालते हैं अपन, और ये भी कैम शाफ्ट का कपलर अपन निकाल के देखेंगे। तो काफ़ी केयरफुली खोले, सॉकेट को बहुत अंदर रहता है और हाथ से दबता भी नहीं है। मैं डिस्मिस के हेल्प से निकाल रहा हूँ। ये देख सकते हैं मैंने इसका एक सॉकेट निकाल दिया है। तो वापस अपने स्कैनर के अंदर आ जाएंगे, बैक आ जाएंगे, देखेंगे यहाँ नो फॉल्ट कोड आ रहा है। तभी क्या करेंगे, इंजन को थोड़ा सेल लगाएंगे। तो देख सकते हैं इंजन को सेल लगा रहा है। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मेरा इसका डीटीसी बन रहा है P340। तो ये इसका डीटीसी बन रहा है। तभी क्या करेंगे, दूसरा वाला कपलर को उतारेंगे, दूसरे कपलर को निकालेंगे। अब देख सकते हो यहाँ दूसरे कपलर को निकाल रहा हूँ, मैंने दोनों कपलर निकाल दिए गाइस, देख सकते हो। तो दोनों को अल्टा पल्टी करेंगे, शायद कपलर मेरे आगे वाले वीडियो में भी देखा था आपने। तो ये कपलर को उल्टा करेंगे अपन, इसका कपलर इधर और इसका कपलर इधर, दोनों को उल्टा करके देख लेंगे एक बार। और इसका फ़ोटो खींच के ज़रूर रखिए कौन सा कपलर किधर होता है। ये उल्टे लग जाते हैं फिर भी प्रॉब्लम आता है गाड़ियों में। अब गैरेज वालों को पता नहीं रहता, खोलने में पूरा इंजन वो बाहर निकाल देते काफ़ी। तो देख सकते हो काफ़ी मैंने लगा दिया एक कपलर, काफ़ी मेहनत लग रही है अंदर लगाने में। और ये जो थोड़ा टेढ़ा है कपलर, उसको नीचे लगेगा। तो मैं कपलर नीचे देख सकते हैं, मैं इसको टाइट कर दे रहा हूँ, हाथ भी मेरा नहीं जा पा रहा थोड़ा। तो जैसे तैसे करके मैंने इसका ये कपलर लगा दिया है। अब देख सकते हैं ये दोनों कपलर है, और एक यहाँ नीचे लगा हुआ है, एक यहाँ ऊपर लगा हुआ है। अभी क्या करेंगे, डीटीसी को क्लियर करेंगे अपन। यहाँ पे मेरी डीटीसी क्लियर हो चुकी है, मारो सर, प्लस दबा दिया, सेल मारना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरी ये गाड़ी वो स्टार्ट हो चुकी है। तो इसका जो प्रॉब्लम निकल के आप देख सकते हैं, गाड़ी मेरी स्टार्ट है, नो चेक लाइट है, कोई भी चीज़ की चेक लाइट नहीं आ रही। ऐसे ही छोटे छोटे प्रॉब्लम रहते हैं, इसके अंदर अपनों को काम करना रहता है। इसमें कोई डीटीसी भी नहीं बन रहा था, तो कैसे अपने दिमाग और एक्सपीरियंस के साथ अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर दिया। देख सकते हैं अभी कम्प्लीटली हाफ सेल में गाड़ी स्टार्ट होना हो चुकी है। तो ऐसे ही लाइव प्रैक्टिकल वीडियो देखिए हमारे चैनल पे, सपोर्ट कीजिए, हम ऐसे ही लाइव वीडियो लाते रहेंगे आपके लिए। आप देख सकते हैं इसका ECM का लोकेशन यहाँ पे लगा हुआ है, ये बॉश कंपनी का ECM है जो सूट मैंने सब में आता है। ऐसी जानकारी आपको कहीं पे नहीं मिलेगी।